All right, class. So yesterday we started with the new topic, that is nonverbal communication, and we discussed about the different types that we would be discussing for this topic. I'll be sharing the same PDF with you again, and we'll discuss about. We're going to talk about the functions of nonverbal communication today. All right. So yesterday we talked about all these things. I told you what are the types of nonverbal communication. We talked about facial expressions, gestures, postures, proxemics, paralanguage, physical context, chronemics, haptics, and artifactics. So today we are going to talk about the functions of nonverbal communication. All right. So nonverbal communication performs the following functions. Functions kya kya hai nonverbal communication ke? First is to establish and maintain interpersonal relationships, as it is more polite and polished way to communicate attitude towards others non-verbally rather than verbally, or to avoid embarrassing situations. So they say that first function of non-verbal communication is that it helps you to, or it establishes the interpersonal relationships. Okay, so the relation that you share with your friends and family members or the people you come in contact with, unke saath apne relations ko maintain karne ke liye ya establish karne ke liye non-verbal communication ka bahut bada role hai. Because when you talk to somebody, to aapki ye jo gestures and postures hain, how do you communicate with that person? Or when you are communicating with that person, so are you talking to that person in a very polite and humble tone? Yeah, aap bahut rude ho. Aapka body language kaisa hai? Are you making the other person feel comfortable or not? So ye sari cheeze jo hai, ye inke upar dependent hota hai ki aapka jo relation hai, how is it going to build up next, right? Next is second point. To express emotions like empathy, happiness, anger, etc. So, जब हम किसी से बात करते हैं, मैंने कल भी ये चीज़ discuss करी थी when we were discussing that point of facial expressions, that we can very easily evaluate from the other person's facial expressions, that whether the other person is happy or sad or is nervous or the other person is angry, ठीक है? तो ये सारी शायद है, ये सारी चीजें हम evaluate कर सकते हैं by just looking at the facial expressions of that person, right? Moreover, if you are feeling a certain type of emotion and you wish to express it, so your non-verbal communication, it helps you to release your emotions in a very easy manner. So you can, you would be in a better situation to express your emotions to other person, and the other person is going to understand you when that person will evaluate your non-verbal, right? So it's exactly samajh aayega ke what emotions you are going through. To accompany verbal message like speech for the purpose of enhancing its impact upon the audience. So apne verbal jo message hai, उसको और इम्पैक्टफुल बनाने के लिए भी हम नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का हेल्प लेते हैं. सी इफ देयर आर टू कैंडिडेट्स, राइट? सो देयर इज वन कैंडिडेट ऑन वन साइड एंड देयर इज अनदर कैंडिडेट ऑन द अदर साइड. आई हैव गिवन द सेम स्पीच टू बोथ ऑफ देम. द वे दे आर्टिकुलेटेड, द वे दे प्रेजेंट दैट स्पीच इज डिफरेंट. एक बहुत ही प्रेजेंटेबल तरीके से वो सेम स्पीच दे रहा है, एक का तरीका प्रेजेंटेबल नहीं है. तो ऑडियंस जो है वो किससे ज़्यादा इम्प्रेस होगी? द वन हु गेव इट इन अ रियली गुड मैनर. सो नाउ यू कैन, दिस इज जस्ट टू रियलाइज दैट द वर्ड्स दैट यू स्पीक दे डू मैटर, बट वो दे आर नॉट 100% ऑफ इट. यू नो, योर नॉन वर्बल प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल लाइक व्हेन यू कम्युनिकेट अ मैसेज. सो जब आप कोई भी इंफॉर्मेशन अपने डिलीवर कर रहे हो या कोई प्रेजेंटेशन आप दे रहे हो, उसके दौरान आप क्या बोल रहे हो वो तो मैटर करेगा करेगा, बट दैट इज नॉट द ओनली थिंग विच इज गोइंग टू मैटर. क्योंकि मेरा जो मटेरियल है, वट एवर आई हैव रिटन इन द स्पीच, इज वेरी प्रेजेंटेबल, इज वेरी इफेक्टिव. तो ऑडियंस का इम्पैक्ट जो है वो बहुत अच्छा है, उसका ऑडियंस के ऊपर बहुत अच्छा इम्पैक्ट डालेगी ये स्पीच. पर अगर आप उसको अच्छे तरीके से नहीं प्रेजेंट कर रहे, तो जो रिस्पॉन्स यू वर लुकिंग फॉरवर्ड
टू दैट इज नॉट गोइंग टू बी देयर. ठीक है, सो नॉन वर्बल जो है इट हेल्प्स यू टू इन्हांस दैट फीचर, इट हेल्प्स यू टू इन्हांस योर स्पीच. नेक्स्ट वन इज द फोर्थ पॉइंट, टू एक्सप्रेस इंटरपर्सनल एटीट्यूड्स टूवर्ड्स द लिसनर. सो अपना इंटरपर्सनल एटीट्यूड दिखाने के लिए भी लाइक यू कैन शो दैट यू आर लिसनिंग टू द अदर पर्सन. एंड सी रिसीवर एंड लिसनर उन दोनों के बीच जब एक कम्युनिकेशन होती है तो जो नॉन वर्बल है इट प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. ठीक है, आपका जो कम्युनिकेशन है वो इंटरेस्टिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है वो दूसरे इंसान की बॉडी लैंग्वेज से एनालाइज कर सकते हो आप. यू वुड कम टू नो अबाउट इट फ्रॉम द अदर पर्सन्स बॉडी लैंग्वेज. देयर आर लॉट्स ऑफ अदर थिंग्स एज वेल दैट यू कैन इवैल्यूएट फ्रॉम द बॉडी लैंग्वेज और दिस एंटायर यू नो द वे दे आर स्पीकिंग, वो कैसे उनके पॉस्चर्स क्या हैं. सो एवरी थिंग इज गोइंग टू कम्युनिकेट समथिंग अबाउट योर लिसनर. To present one's personality in more effective way. So if you wish to present your personality in an effective way, you should have an idea about nonverbal communication. You should have an idea that how it can make a difference in the personality. ठीक है, सो जब आप किसी से भी बात करते हो, everybody wants कि whenever you meet somebody, तो आपका impression जो है वो बहुत अच्छा जाए. Isn't it? So just to maintain that, you should keep this thing in your mind that non-verbal jo hai, it plays a very major role in building up your personality. So jab bhi aap kisi se milte ho, to humne ye sari cheezon ka dhyan rakhna hai, jo hum aage ja ke discuss karenge. Theek hai? Last one is to greet other person according to the accepted rituals. So there are different ways through which different people of the in different parts of the country greet each other, isn't it? अगर हम अपने इंडिया की ही बात करें तो इंडिया में ही ग्रीट करने के तरीके बहुत अलग अलग हैं. हम जो इंडियंस हैं मोस्टली वी ज्वाइन आर हैंड्स, वी फोल्ड आर हैंड्स एंड देन वी बो डाउन. थोड़ा सा हल्का सा हम अपना जो हेड है उसको बो करते हैं एंड देन वी ग्रीट द अदर पर्सन, नमस्ते या सत श्री अकाल, वट एवर इट इज, राइट. मुस्लिम्स जो हैं उनका तरीका थोड़ा अलग है. सो देर आर डिफरेंट कल्चर्स दैट वी हैव, डिफरेंट ट्रेडिशंस, और उनके अकॉर्डिंगली तरीके भी अलग हैं. तो वो भी इफ समबडी इज यू नो, जैसे मुस्लिम्स करते हैं जब किसी से भी वो मिलते हैं तो वो अपना हैंड अपने फेस के आगे लेके आते हैं एंड देन दे ग्रीट द अदर पर्सन. सो दिस जेस्चर ऑफ समबडी इज टेलिंग मी समथिंग that this person is from the Muslim background. If I am joining my hands, right, and then I am bowing down and then I am greeting the other person, so this is going to tell that this person is an Indian. ठीक है, हिंदू हो सकता है, पंजाबी हो सकता है, और सिख हो सकता है. सो ये क्या है, ये छोटे छोटे gestures जो हैं ये हमारे बारे में और चीज़ें भी depict, हम लोगों के बारे में भी depict कर सकते हैं. So this was all about the functions of non-verbal communication. Next topic is verbal and non-verbal communication. So when we speak or listen, our attention is focused on words rather than body language. So जब भी हम बात करते हैं या हम सुनते हैं, हमारा attention जो होता है वो किस तरह किस जगह पर focused होता है, words के ऊपर rather than body language. But for our judgment, we rely on both. तो जब हमने इवैल्यूएट करना है, व्हेन वी आर ट्राइंग टू यू नो एनालाइज द पर्सन, तो हम दोनों चीज़ें इवैल्यूएट करते हैं. ऑल्दो हमारा ध्यान जो था दैट वाज ऑन द वर्ड्स, जो दूसरा इंसान बोल रहा था क्या बोल रहा है, पर साथ में वो इंसान उस चीज़ को, वो इन्फॉर्मेशन को किस तरह से शेयर कर रहा है, किस तरह से प्रेजेंट कर रहा है, उस चीज़ के ऊपर भी हमारा ध्यान जाता है, राइट. Even before a sentence is uttered, we usually observe the body language and facial expressions and try to make sense out of it. And that is very true, isn't it? This happens with all of us, that whenever we see somebody for the very first time, और हमने उनको मिलना है, तो जितने time तक वो आके हमें मिलते हैं, you know, let's suppose that the person is standing at a distant place, ठीक है, थोड़ा दूर आपसे हैं, so you are walking towards each other. So while you are covering that distance to meet each other,
उस टाइम पे आप क्या करोगे, आप तभी से दूसरे इंसान को इवैल्यूएट या जज करना शुरू कर देते हो, राइट? एंड हाउ डू यू डू इट? यू ट्राई टू डू दैट बाय एनालाइजिंग द बॉडी लैंग्वेज ऑफ द अदर पर्सन, बेसिकली बाय एनालाइजिंग द नॉन वर्बल ऑफ द अदर पर्सन, उसका बॉडी लैंग्वेज, उसके फेशियल एक्सप्रेशन, द क्लोथ्स, द अपीयरेंस, हिज वॉक, things like that. Okay, so all of these things are going to help you make a prejudgment about that person. आप अभी मिले भी नहीं हो, अभी आप क्योंकि बात नहीं हुई है. That is such a wrong thing to do otherwise. We should not do that. We should never do that because that is not something we should be looking forward to somebody's personality. Right? हमें हमेशा ध्यान देना चाहिए एक इंसान के करेक्टर के ऊपर. But what we tend to do is that we always tend to look at the other things as well. And it is not like that you should always ignore the non-verbal. कि ऐसा नहीं है कि किसी को evaluate करना है तो आपको non-verbal ignore कर देनी चाहिए. No, because non-verbal is something which helps you to get inside get into the mind of that person. कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है, whatever he is trying to say, क्या वो सच लग रहा है या झूठ लग रहा है, आप वो सारा कुछ बॉडी लैंग्वेज से इवेलुएट कर सकते हो, राइट? आपको समझ आ जाता है ना, अगर कोई somebody is very close to you, आप बहुत बातचीत करते हो उस इंसान के साथ, so if that person lies to you, वो झूठ बोल रहा है आपसे किसी चीज को लेके, तो कभी कभी हमें जज हो जाता है, कभी कभी हम इवेलुएट कर लेते हैं कि ओके झूठ बोला जा रहा है, राइट? एंड हाउ डू वी डू दैट? वी जस्ट try to analyze the body language of the person and we can come to a conclusion on the basis of just the body language. Samajh aa raha hai sabko? Hanji, is it clear till now? Do you have any doubts? No ma'am. Okay. So next it says that sometimes it happens that when a verbal message contradicts with non-verbal signals, we tend to believe that non-verbal message is more authentic. जो मैंने अभी बात करी, ठीक है, वो कह रहे हैं कि कभी कभी क्या होता है कि जो हमारा verbal message है वो contradict करता है non-verbal signal के साथ. मतलब कि verbal चीज जो बोला जा रहा है वो non-verbal के साथ match नहीं करता. जो मैंने से we can take the same example that when somebody is lying to you, झूठ बोला जा रहा है आपसे, तो वो बोल तो कुछ रहा है, वो कुछ फॉल्स इंफॉर्मेशन कन्वे करने की ट्राई कर रहा है, बट हम उसके नॉन वर्बल को इवैल्यूएट करके थोड़ा आइडिया लगा रहे हैं कि ओके ये झूठ बोल रहा है या सच बोल रहा है. पर होता क्या है, एट द एंड ऑफ द सिचुएशन यू वोंट बिलीव दैट पर्सन, क्योंकि जो नॉन वर्बल होती है इट इज कंसिडर्ड टू बी मोर ऑथेंटिक. यू रिलाय मोर ऑन नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, right? So this is the importance of non-verbal communication. कि अगर हम verbal या non-verbal दोनों की भी बात करें तो verbally कुछ भी एक इंसान तो कुछ भी बोल सकता है, पर असलियत कहाँ से पता चलेगी, वो non-verbal से पता चलेगी, right? There have been a lot of cases where you can evaluate the non-verbal of a person and then you can try to figure out that whatever information is presented to you, whether it is correct or not, whether you should rely on that person or not. Hame sense ho jata hai ki ye insaan acha nahi hai, ye insaan acha hai, ya there are things like that. So how do you do that? You try to evaluate the non-verbal of that person. All right, next we are going to talk about the role of non-verbal communication. All right, कि non-verbal का क्या role play है? Next, it says that the ability to understand and use non-verbal communication is a powerful tool that will help a person to connect with others, express effectively and build relationships with others. So role हमने जो पहले पढ़ा था same ही है कि इसमें it has that power in it that it can help you to connect with others and you can express your feelings and thoughts very effectively, and then you can it will help you to build up your relationships with others. So ek bahut famous quote hai that action speaks louder than words.
सो इट गोज देयर फॉर नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के वर्बली आप जो भी बोलते रहो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस किसकी होगी नॉन वर्बल की. सो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स इम्प्रूव रिलेशनशिप्स बाय हेल्पिंग अ पर्सन टू रीड अदर पर्सन एक्यूरेटली, क्रिएट ट्रस्ट एंड ट्रांसपेरेंसी इन रिलेशनशिप्स बाय सेंडिंग सिग्नल्स मैचिंग विद वर्ड्स एंड रिस्पॉन्डिंग टू नॉन वर्बल क्यूज टू डेमोन्स्ट्रेट अंडरस्टैंडिंग एंड केयर. राइट, सो नॉन वर्बल क्या है, अगर आपके हेल्प करता है आपके रिलेशनशिप्स को बिल्डअप करने में, ट्रस्ट वगैरह क्रिएट करने में, ट्रांसपेरेंसी लाता है आपके रिलेशनशिप में. कैसे लाता है, सिग्नल सेंड करके, आपकी जो बॉडी लैंग्वेज है उसके थ्रू सिग्नल सेंड करके, ताकि आपके जो वर्ड्स हैं अगर वो मैच कर रहे हैं आपके बॉडी लैंग्वेज के साथ, तो ऑब्वियसली जो आपका रिसीवर है, जो आपका लिसनर है, दैट पर्सन इज गोइंग टू हैव फुल फेथ इन यू, ही और शी इज गोइंग टू यू नो ट्रस्ट यू विद द थिंग्स. सो किसी का ट्रस्ट बिल्डअप करने के लिए या अच्छे रिलेशनशिप्स फॉर्मुलेट करने के लिए नॉन वर्बल का एक बहुत बड़ा रोल है. नेक्स्ट सेज नॉन वर्बल कम्युनिकेशन क्यूज कैन प्ले 5 रोल्स. ठीक है, अब 5 रोल्स कौन से हैं. फर्स्ट इज रिपीटेशन, दे कैन रिपीट द मैसेज व्हाट हैज बीन सेड वर्बली. जब आप किसी को बोलते हो कि येस और नो, सपोज आपके मदर या कोई भी आपके घर पे इज आस्किंग यू क्वेश्चन, दे आर आस्किंग यू दैट कि आपने ब्रेकफास्ट कर लिया है या नहीं कर लिया, सो हाउ डू यू रिस्पॉन्ड. इफ़ यू से येस तो आप अपना हेड भी नोट करते हो साथ में, इफ़ यू से नो तो आप अपना हेड भी नोट करते हो साथ में. इट इज एन ऑटोमेटिक रिस्पॉन्स, इज़न्ट इट, कि जब आप हाँ या ना बोल रहे हो तो साथ में ऑटोमेटिकली आपका सिर भी आप हाँ या ना में हिलाते हो. ये क्या है, ये एक रेपिटेशन है. यस मैम, दिस इज व्हाट, दिस इज अ रेपिटेशन एंड इट कम्स वेरी नेचुरली टू अस. सो व्हेन यू हैव टू से स्टॉप टू समबडी, सो जब आप किसी को बोलते हो कि ओके स्टॉप, तो ऑटोमेटिकली आपका हाथ आगे आ जाता है एंड द स्टॉप साइन. ठीक है, तो ये क्या है, ये जेस्चर्स हैं, ये हमारे बॉडी मूवमेंट्स हैं जो कि कुछ ना कुछ कन्वे करते हैं और ये रेपिटेशन का काम करते हैं. मैं बोल भी तो रही हूँ नो और स्टॉप, I don't have to do the action, but it helps the verbal message to, you know, come out very effectively. तो verbal message को और impactful बनाने के लिए हमें हमारे body movements की ज़रूरत पड़ती है. और ये क्या है, ये repetition का काम करती है. All right. Next one is contradiction. So they can contradict a message that the individual is trying to convey. सो अगर तो कोई नो ये कॉन्ट्रडिक्ट भी कर सकते हैं. सो इफ़ यू आर सेइंग समथिंग बट योर बॉडी लैंग्वेज इज सेइंग समथिंग एल्स, तो फिर ये कॉन्ट्रडिक्शन का काम भी करते हैं. देन इट इज़ अ सब्स्टिट्यूशन, दे कैन सब्स्टिट्यूट फॉर अ वर्बल मैसेज. सो अगर आप वर्बल मैसेज नहीं भी कहना चाहते हो, यू कैन जस्ट कन्वे द सेम मैसेज थ्रू योर नॉन वर्बल. इफ़ यू डोंट वॉन्ट टू से येस, अगर आप बोलना नहीं चाहते, यू कैन सिंपली नोड योर हेड. अगर वो इंसान आपके बिल्कुल सामने है तो यू कैन अवॉइड वर्बल मैसेज. सो दिस नॉन वर्बल कैन एक्ट एज अ सब्स्टिट्यूट. आप एक्शंस के साथ भी बात कर सकते हो, आई मीन, सो यू कैन नोड योर हेड फॉर येस और नो एंड थिंग्स लाइक दैट. नेक्स्ट इज कॉम्प्लीमेंटिंग. सो दे मे एड और कॉम्प्लीमेंट अ वर्बल मैसेज, जो मैं पहले भी बात कर रहे हैं हम, कि वर्बल मैसेज को और ज़्यादा इम्पैक्टफुल बना देती है ये. सो जब आप नॉन वर्बल के साथ अपना बॉडी मूवमेंट के साथ, यू स्माइल व्हेन यू टॉकिंग टू समबडी एंड यू लुक इनटू द आईज ऑफ द अदर पर्सन, आई कॉन्टैक्ट बना रहे हो, देयर इज डीसेंट स्माइल, यू लुक वेरी कॉन्फिडेंट, तो वो जो चीज़ है वो वर्बल मैसेज को कॉम्प्लीमेंट करती है और वर्बल मैसेज बहुत अच्छे से फिर यू नो यू कैन कन्वे इट इन अ वेरी गुड मैनर. तो ये हमारे वर्बल मैसेज को कॉम्प्लीमेंट करती है. सो इफ़ यू यू नो यू हैव एन आइडिया दैट हाउ यू शुड प्रेजेंट योरसेल्फ, तो वर्ड्स जो भी आप बोल रहे हो वो तो बोलने ही है, उसके साथ आप किस तरीके से उनको कन्वे कर रहे हो, दैट इज गोइंग टू मैटर. लास्ट वन इज एक्सेंटिंग, दे मे एक्सेंट और अंडरलाइन अ वर्बल मैसेज. सो ये उस चीज़ को यू नो इट हेल्प्स यू टू अंडरस्टैंड द थिंग इन द बेटर वे. आपके नॉन वर्बल के साथ
जो वर्बल मैसेज है उसकी अंडरस्टैंडिंग जो है वो बेटर हो जाती है. सो ऑल ऑफ दीज आर व्हाट दीज आर द रोल्स फाइव रोल्स ऑफ नॉन वर्बल कम्युनिकेशन. इज दिस क्लियर? इन डाउट्स टू एनी वन, रोल क्लियर हो गया, फंक्शन क्लियर हो गए, रोल्स क्या है, रेपिटेशन में हेल्प करती है या कॉन्ट्रडिक्शन में? मैं बोल कुछ नहीं हूँ, मेरा नॉन वर्बल कुछ और बता रहा है तो कॉन्ट्रडिक्ट करेगी. सब्स्टिट्यूट भी हो सकती है, क्योंकि अगर मुझे वर्बली नहीं बात करनी है तो मैं नॉन वर्बली भी बता सकती हूँ. कॉम्प्लीमेंट करता है और इफेक्टिव बना देता है हमारे नॉन वर्बल कम्युनिकेशन को, एंड इट हेल्प्स टू एक्सेंट और अंडरलाइन द verbal message as well. Is this clear to everyone? Hanji, any doubts to anyone? No. All right, bachche, so then I'll stop the lecture then, all right?